तो किसान साथियों, हम थाईलैंड दौरे पे, और थाईलैंड दौरे में आज हम आपको श्रीकवन गोट फार्म दिखाने वाले हैं। तो श्रीकवन गोट फार्म कैसा है, क्या है, वीडियो में पूरा विस्तार से यहाँ बनने वाला हूँ। फिलहाल आप शॉर्टकट में देख सकते हो, जहां तक आपकी नजर नहीं जाती होगी, इतना लंबा, इतना बड़ा और बहुत ही जबरदस्त यहाँ पर गोट फार्म हमें देखने को मिला है। इस गोट फार्म में क्या क्या है, क्या क्या नहीं, हम विस्तार से यहाँ पर वीडियोस बनाने वाले हैं और आप लोगों को दिखाने वाले हैं।